सेवन चिकन डिनर। आशीष काला मार मत दिए बोल के, ना तो दिक्कत हो जाएगी। Okay, okay. आ याद रहा है नहीं ऊपर है, था। देखो। वोट मार देगे तो साला तूने सेवन चिकन डिनर खत्म हो जाई। कितना देर और था मेरे मारना को है? याद आया, सॉरी। 3 मिनट लिखा है तेरे ऊपर तो। मिनट 4। नहीं नहीं देखो ना ऊपर भर रहा है, बस थोड़ा देर और। थोड़ा सा। तुम लोग छुप के रहो ना, ना तो बॉट। आते। हम्म, अबे एलिमिनेशन किधर गया? आ गया नॉमिनेशन। कहाँ आ रहा है? लिख रहा है दिस मैच हैज बीन एंडेड, कैन यू चेक मैच रिकॉर्ड करियर पे। हम लोग को तो दिखा रहा है मैच। अबे मेरे को दिखाई नहीं रहा है, इसको बाहर से। तू है हम ही लोग के साथ में।